हम ठीक है, ये ऐसे निकलता। अभी कम उम्र है आपकी, ठीक है, और कम उम्र में ये निकलेगा ना तो बाद में आपको ज्यादा तकलीफ होगी। आज एक्सरसाइज बताऊंगा वो करना, ठीक है। यहीं पे दर्द होता है ज्यादा, और कहाँ पे होता है? इतना होता है और पूरा इतना, ये यही वाला रीजन होता है इधर। सिर भारी होता है, सिर भारी हो जाता है, हाँ? और कमर के नीचे कुछ नहीं। इस पैर का अलाइनमेंट जो है थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। अगर ऐसे करेंगे तो आएगा, ठीक है, छोटा बड़ा आएगा। ऐसे करेंगे पैर का डिफरेंस आएगा, ठीक है। ये छोटा, ये पैर इस तरह से छोटा आ रहा है, ये बड़ा आ रहा है, ठीक है। इस तरह से करेंगे, ये छोटा आ रहा है, ये बड़ा आ रहा है, ठीक है। चलो एज कितना है इनका? होल्ड करो शरीर ढीला। उधर की तरफ करो, शरीर ढीला, जितना हो सके शरीर ढीला। सांस लो, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ठीक है। गिरोगे नहीं आप, गिरोगे नहीं। क्या नाम है आपका? आंचल कि काजल? अच्छा, ठीक है। हाँ, फ्री, बिल्कुल फ्री से ब्रीथ इन करो, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, हाँ, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। उल्टा लेटेंगे इस पे। दोनों हाथ साइड में रखो। आप बैठती हो ना तो एक ही पोस्चर में ज्यादा देर तक बैठती हो, फिर ये छोड़ेंगे। हाँ, ऐसे दोनों हाथ ऊपर रखिए। हाँ, उठाओ, मैं कर लूँगा, ठीक है। आपको गर्दन में दर्द कब से रहता था? लॉकडाउन के टाइम से ही। ये कंप्रेशन दे रहे हैं, ठीक है। बस आराम से। क्या हुआ है? हैं? क्या हुआ बताओ, बोलो बोलो बोलो। पूरा यहाँ से लगा है कि कट से खुल गया कुछ, हाँ? दर्द ज्यादा हो? ठीक है, अभी ठीक है। तोड़ दीजिए पूरा मिला के उधर पर। सही चला, ठीक है।
पीछे नहीं हो, पीछे नहीं हो। बस 1 मिनट, ठीक है। ठीक है, हाँ अंदर चलो। पैरों ये सब निकालो। अभी जो दर्द हो रहा था आपका सही है। सही है, ठीक है। और अभी दर्द नहीं लग रहा है इसमें? बैठिए। ये लॉकडाउन से रहता था दर्द, लॉकडाउन से, और दवा ववा खाते रहती थी। अभी दर्द बिल्कुल आराम है। हाँ। सिर भारी उरी रहता है, हो जाता है ना सिर भारी? होता है। एसिडिटी बनती है, गैस बनता है? नहीं, गैस नहीं बनता। चलो ठीक हो जाएगा इसे, 2-3 बार बस करा लो, ठीक है। आ जाना, ठीक है, हम लोग कर देंगे, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। अब जितना पुराना दर्द है, अगर लॉकडाउन से बोल रहे थे दर्द है, तो फिर थोड़ा सा टाइम तो लगेगा इसको जाने में, ठीक है। पहली बार हुआ था, ये दूसरी बार आज है, ठीक है। अच्छा, ये हम लोग ना यूट्यूब पे वीडियो डाल सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, कोई नहीं। एक सोशल अवेयरनेस के लिए होती है कि यंग एज के बच्चे आजकल पढ़ाई कर रहे हैं, ज्यादा पढ़ाई कर रहे हैं, जो बहुत सारे पढ़ाई का बर्डन है, पढ़ाई का बर्डन भी ज्यादा है। तो उसमें क्या होता है कि झुका के ज्यादा काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो इसलिए ऐसा दर्द बन जाता है, पोस्चरल पेन होता है, ठीक है। आप बैठती हो तो एक ही पोस्चर में नहीं बैठे रहो, पोस्चर थोड़ा सा बदल के रखो, ठीक है। चल ठीक है, ठीक हो जाओगे आप।